हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। और अभी हम आ रहे थे चोर से आवाज़ से। अब देखो हमारा टायर बिल्कुल फ्लैट हो गया है। ये दिख रहा है आपको, फ्लैट टायर। तो अब इसमें जैक लगाएंगे और टायर चेंज करेंगे। अब मैंने हेडलाइट चालू छोड़ दी है गाड़ी की। पहले अपन हेडलाइट तो बंद कर दें। और ये मैंने हेडलाइट बंद कर दी है, ये हेडलाइट बंद कर दी है। और अब इसमें से पकड़ना, जैक निकालूँ मैं। इसमें शायद स्विफ्ट में, हाँ, ये होता है जैक। तो हमने ये स्पेयर टायर निकाल लिया है। ये देखो, ये स्पेयर टायर। और दिखाना रोशनी में स्पेयर टायर। और मुझे लगता है कि इस तरफ करना रोशनी। और वो कहाँ है, इसमें इधर करना रोड, रोशनी इधर करना। ये तो ये रहा ना। हाँ, घुमाने वाला चलो जैक बंद कर दो। और ये है जैक। दोनों यही हैं। जैक तो मिल गया हमको, मगर हमें वो नहीं मिला, व्हील पाना ढूंढना पड़ेगा। बैठ के नीचे देखो ना। हाँ, वही मैं देख रहा था ना, मैं रोशनी से दिख नहीं रहा है मुझे। हाथ फेर के देखो, होगा तो। ये वो कील ही लगी है इसीलिए हुआ है। देखना नहीं है यहाँ पे, नहीं है इधर। अंदर आगे ही पड़ा होगा। देखते हैं फिर से 5 मिनट। ये बस इसको व्हील कैप को निकालना है। ये व्हील कैप निकल गया, ठीक है। और ऑन गेट बंद कर। क्योंकि सुबह जल्दी जाना है, हो सकता है जल्दी जाएं, टायर पंचर हो तो दिक्कत है। तो ये दिखाओ, नीचे बैठ के दिखाओ। यहाँ ये देखो, इसको थोड़ा ऊपर करेंगे। ये देखो, ये जैक है ना, ये पूरा फिट कर दिया है, ठीक है। अब पहले हम इसको खोल लेंगे, हल्का हल्का ढीला कर लेंगे। ये देखो, ये पहले ढीले कर लेते हैं नट को, सारे नटों को ढीले कर लेते हैं। वैसे होता नहीं है, बिल्कुल हवा निकल गई, कुछ ना कुछ बड़ा ही हुआ है, कांटा लगा है इसमें। ये मुझे चोर से आवाज़ से निकल रहा था ना, तभी आवाज़ आ रही थी, मगर ध्यान नहीं दिया मैंने। कोई कील लग गई है। ये देखो, ये हमने ढीला कर लिया इनको। कई सालों बाद मैं ये चेंज कर रहा हूँ। मेरा कभी ऐसे पंचर हुआ ही नहीं। आज भी कोई बड़ी कील लगी है, इसलिए ये हुआ है। ये सारे देखो ढीले कर लिए हमने, ये ऑलमोस्ट ढीले हो गए। अब हम चढ़ाएंगे जैक। और इसके
रात के कितने बजे हैं? 10-15। 10:15 है और हम पूरा चेक चढ़ा रहे हैं। हवा पूरा फ्लैट हो गया टायर एक्चुअली, नहीं तो काम चल जाता। वैसे मैं पंप रखता हूँ अपने पास, मगर आज पंप नहीं है क्योंकि पंप पड़ा है थार में। मैं भी दिख रहा हूँ तुमको इसमें? हाँ, ये देखो, ये जैक चढ़ रहा है। वैसे फटाफट चढ़ जाता है, अगर हमारे पास एक दूसरा वाला पाना होता है ना तो उससे ये फटाफट चढ़ जाता है। देख रहे होंगे टायर ऊपर आ रहा है, ये देखो। स्क्रू फिट करके देखते हैं। निकल जाएगा सर। ये 2, इसमें 4 है। ये टाइट हो गया। कभी कभार रस्ट होने की वजह से खुलते नहीं है, रस्टिंग। चारों, ये हमारा टायर, देखते हैं क्या लगा है इसमें। कुछ दिख रहा है क्या? मेरे को तो नहीं नजर आ रहा। ये देखो, ये कल कील लगी है। कील जूम है? करो, जूम करके दिखाओ। दिख गई कील? इधर रखो, लाइट को आगे रखते हैं, इसकी तरफ रखो लाइट को। बहुत बड़ी कील है ये बहुत तो। बड़ी कील लगी है, ठीक है। इसी वजह से हवा पूरी निकल गई। अब मुझे लगता है कट पकेगा ये, ठीक है। बंद कर दो। पहले है कि अभी और जैक चढ़ेगा। ये हमारा स्पेयर टायर है और इसमें हवा फुल है। नहीं जा रहा। थोड़ा और चढ़ेगा। बंद कर दो। टायर चौड़ा है। चलो, ये आ गया। ये हमने लगा दिया इसमें स्पेयर टायर, ठीक है। अब इसको रोकते हैं हम। वहाँ हिलो मत। ये 2 ऐसे और 2 ये। और फिर ये। इस तरीके से हमने पहले 2 नट को टाइट करना है। ये 2 पहले 2 नट टाइट कर लेंगे। ये 2।
ये लो, ये टाइट हो गया 2, और ये टाइट, और ये भी टाइट, और ये भी टाइट। हम पहले अभी जैक उतार के पहले हम जैक उतार लेते हैं, फिर इसके बाद एक एक बार और टाइट कर देंगे इसको, फिर हम चलेंगे घर। चलो जैक उतार ले कि प्रैक्टिस कर देते हैं। तो ये अब जैक उतर गया है, ठीक है। अब इसको हम रख देते हैं पहले इधर साइड में, और पहले हम ये टाइट कर लेते हैं। इसको टाइट किया हमने, ये टाइट, और ये टाइट, ये भी, ये हो गया टाइट। ये तो टाइट हो ही गया है। और ये भी ऑलमोस्ट। एक बार इसको और देख लेते हैं, इसमें थोड़ा डाउट था। ये वाला भी टाइट, ये टाइट हो गया, ठीक है। अमान अब हम क्या करेंगे, स्पेयर टायर को वापस रखेंगे। उजाला करो। देख ही लिया था, पंचर कील लगी हुई है बड़ी सी, कल रिपेयर कराएंगे इसको। ये रख दिया हमने स्पेयर टायर, ये सब बाद में करेंगे हम सारा सिस्टम सही। ये भी, और ये लो 10 मिनट में। हाँ, टायर अब चेंज हो गया है, ठीक है। अब चलते हैं घर की ओर। इसी तरीके से स्विफ्ट का टायर, पंचर टायर आप बदल सकते हो। मेरे चैनल को इसी तरीके से न्यू वीडियो देखने के लिए लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। सिंपली बाय विद अकरम। ओके, टाटा, बाय बाय।